तो आइए दोस्तों हम ये क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन बहुत ही इजी है, लेकिन इसे हम 2 से 5 सेकंड में कैसे करेंगे वो मैं बताता हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है वो पढ़ के बताता हूं। यदि किसी संख्या के 80% में 80 जोड़ा जाता है तो परिणाम संख्या के बराबर है, तो संख्या क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि 80% में 80 जोड़ा जा रहा है तो वही संख्या मिल रही है, ठीक है। ये क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले मैं आपको कंसेप्ट बताना चाहता हूँ कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे और इसके पीछे इसका कंसेप्ट क्या है, ठीक है। पहले कंसेप्ट को समझते हैं फिर क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये कि कोई भी संख्या, चाहे वो 1 हो, चाहे वो 10 हो या 50 हो या 200 हो या 1000 हो, 2000 हो, कुछ भी हो, वो संख्या खुद में हमेशा 100% होती है, ठीक है। मान लीजिए 1 है तो बोलेंगे ये संख्या कितनी परसेंट है, ये खुद में हमेशा 100% है। मान लीजिए 200 है, बोलोगे 200 कैसे 100% है, नहीं भाई ये खुद में क्या है 100% है, ठीक है। चाहे वो 2 और 1 0 बढ़ा लो, 2000 हो गया। अब क्या ये 100% है खुद में, यस ये खुद में हमेशा 100% है और 100% रहेगी। मान लीजिए हमने 2000 का 20% निकाला, ठीक है। 2000 का 20%, 2000 का 20% क्या होगा 400, ठीक है। अब पूछेंगे, आपका डाउट ये रहेगा कि क्या ये भी 100% है, यस भाई ये खुद में हमेशा 100% ही रहेगी, ठीक है। तो कोई भी संख्या खुद में 100% रहती है। इसी बेस पे ये क्वेश्चन है, मैं उस क्वेश्चन को अब समझाता हूँ कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी संख्या के 80% में 80 जोड़ा जाता है तो परिणाम संख्या के बराबर है, तो संख्या क्या है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि संख्या क्या है, ठीक है। ये संख्या पूछ रहा है, भाई संख्या क्या है, संख्या क्या रहेगी 100%। मैंने बोला है कि कोई भी संख्या जो भी हो वो हमेशा खुद में 100% रहती है, तो संख्या 100% है, ठीक है। अब उस संख्या के 80% में 80 जोड़ा जा रहा है। संख्या थी 100%, अब उसके 80% में 80 जोड़ा जा रहा है, मतलब ये क्या है 100% के बराबर है। ये 80% प्लस 80 100% के बराबर है। इसका मतलब है कि 100% के बराबर कब होगा ये, जब ये 80 किसके बराबर रहेगा 20%, क्योंकि 80% और 20% जोड़ दोगे तभी तो 100% आएगा। अब यहाँ पे ये यहाँ पे परसेंटेज ना देके ये वैल्यू दे दिया है कि 80 जोड़ रहे हैं तो संख्या वही प्राप्त हो रही है। तो इसका मतलब है कि 20% जुड़ जाएगी तो 100% मिलेगा, मतलब 20% के बराबर क्या है 80। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं 20% बराबर 80, 20% बराबर 80, तो 1% बराबर कितना 4, और संख्या क्या होती है खुद में हमेशा 100%, तो 100% कितना हुआ 400, तो संख्या क्या आ जाएगी 400। इसको और तरीका है सिंपल करने का कि आप जैसे लिख लो 20% बराबर 80, तो 100% बराबर कितना, ठीक है। तो ये 5 बार जा रहा है तो इधर भी ऐसे 5 बार जाएगा, ठीक है, तो आ जाएगा 400, ठीक है। ये रहा आंसर, ठीक है। तो अभी तो ये समझाने के लिए मैं इतना बताया, अदरवाइज आप क्वेश्चन देखोगे कि 80% में 80 जोड़ा जा रहा है और संख्या वही प्राप्त हो रही है, तो आप करोगे क्या कि भाई 80% में 80 जोड़ के संख्या वही प्राप्त होती है, मतलब ये 80 20% के बराबर है, 20 चौक 80, 100% बराबर 400, ठीक है। 20 चौक 80, 4 आया, 100% निकालना है 400 हो गया, ठीक है। तो ये आंसर आ गया, आप देख के ही ओरली आंसर कर दोगे ज़्यादा से ज़्यादा 2 सेकंड में, ठीक है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम बताते हैं, एकदम उसी कंसेप्ट पे है। अगर उसको आप पिछला कंसेप्ट समझ गए हैं तो इस क्वेश्चन को भी बहुत इजीली से 2 से 3 सेकंड में कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या है पढ़ते हैं। एक संख्या को 40% कम करने पर 1800 बचता है, ठीक है, तो उस संख्या का 120% कितना होगा, ठीक है। कोई संख्या है उसको 40% कम किया गया है, ठीक है, तो 1800 बचता है। तो हमने बताया था कि कोई भी संख्या खुद में क्या होती है 100%, ठीक है। कोई भी संख्या खुद में 100% होती है, उस संख्या से 40% कम किया गया, ठीक है। हमने मान लिया कि 40% उस संख्या से कम किया गया, तो भाई उस संख्या का कितना परसेंट बचा, कितना बचा 60%, ठीक है। उस संख्या का 60% बचा, और यहाँ परसेंटेज में तो 60% बच रहा है, लेकिन यहाँ पे वैल्यू में कितना बच रहा है, बता रहा है कि 1800 बच रहा है, ठीक है। परसेंटेज में 60% बच रहा है लेकिन वैल्यू में कितना 1800, तो मतलब कहने की बात यह है कि ये जो 60% बच रहा है परसेंटेज में है और ये 1800 वैल्यू में बच रहा है, तो ये 60% बराबर क्या हो रहा है 1800, ठीक है। 60% बराबर 1800, तो पूछ कितना रहा 120%, तो हम यहाँ पे डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं कि 120% कितना होगा। जब 60% 1800 है, यहाँ से आप ऐसे भी निकाल सकते हैं कि इसका 2 टाइम्स है, तो ये वैल्यू का भी ये 2 टाइम्स होगा,
मतलब कितना हो गया 3600, ठीक है। 60% जब 1800 है तो 120% कितना 3600। तो आपको बस इतना समझना था कि ये 40% निकालने के बाद 60% बचता है और जो बच रहा है वो 1800 के बराबर है, इसलिए 120% निकालना है तो जस्ट उसका क्या हो जा रहा है डबल, क्योंकि ये 60% 1800 है, 120% 3600, ठीक है। क्वेश्चन भी सेम कंसेप्ट पे है, बस तरीका थोड़ा सा अलग है। यदि विद्यालय में 60% छात्र लड़के हैं तथा लड़कियों की संख्या 972 है तो विद्यालय में कितने लड़के हैं, ठीक है। क्वेश्चन एकदम इजी है, कैसे करते हैं हम बताते हैं, ठीक है। विद्यालय में 60% छात्र क्या हैं, लड़के हैं, मतलब पूरे छात्र कितने रहेंगे 100%। पूरे विद्यालय में पूरे छात्र कितने रहेंगे 100%। इस 100% में 60%, इस 100% में 60% लड़के हैं। आप बताओ अगर 100% में 60% लड़के हैं तो लड़कियों की संख्या कितनी है 40%। 40% लड़कियां, ठीक है। यहाँ पे तो 40% लड़कियां हैं, लेकिन यहाँ पे वैल्यू कितने दी है लड़कियों की 972, मतलब लड़कियां कितनी हैं 972। तो ये 40% किसके बराबर है 972। इसका मतलब है कि 40% 972 के बराबर है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम कि 40% बराबर 972, ठीक है, जो कि लड़कियां हैं। लेकिन लड़के कितने हैं 60%, तो हम 60% निकालेंगे, ठीक है। 60% बराबर कितना, जब 40% बराबर 972 तो 60% बराबर कितना। अब यहाँ पे ये वैल्यू कटेगी नहीं, सीधा सीधा वैल्यू जो है पॉइंट में आएगी, इसलिए हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं इसको डायरेक्टली। ऐसे क्या करेंगे 40 में कितने का मल्टीप्लिकेशन करेंगे 60 आएगा, कितने का 1.5 का। देख लो 15 चौका 60, एक पॉइंट है तो 0 हट जाएगा तो 60 आ जाएगा। मतलब 40 में अगर 1.5 का गुणा करते हैं तो 60% आ जा रहा है, ठीक है। 40% में 1.5 का गुणा करेंगे तो 60% आ रहा है। तो यहाँ पे भी हम 1.5 का गुणा कर देंगे तो लड़कों की संख्या आ जाएगी जो कि है 60%। तो गुणा करते हैं, 15 दूनी 30, बचा कितना 3, ठीक है। अब 15 सत्ते 105, 105 में 3 जोड़ेंगे तो कितना हो गया 108, फिर बचा 10। अब 15 नवैया 135 और ये 10 बचा था तो कितना हो गया 145, ठीक है। और यहाँ एक पॉइंट है इसलिए यहाँ एक पॉइंट लगा के 0 हटा देंगे। तो आंसर कितना आ गया 1458। तो आंसर है 1458। तो लड़के कितने हैं यहाँ पे 1458, सॉरी लड़कियाँ हैं 400, सॉरी लड़के हैं 458, ठीक है। तो आंसर है 1458। हाँ, तो हम अगला क्वेश्चन करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन अच्छा है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझिए क्या है क्वेश्चन, क्या कहता है देखते हैं। दो संख्याओं का अंतर उनके योग का 15% है। बड़ी संख्या तथा छोटी संख्या का अनुपात ज्ञात करें, ठीक है। कह रहा है दो संख्याओं का अंतर उनके योग का 15% है। यहाँ पे दो संख्या हैं, तो यहाँ पे संख्याएं तो दी नहीं, हम मान लेते हैं कि कोई संख्या, दो संख्या क्या है, एक ए है एक बी है, ठीक है। एक संख्या ए है एक बी है, ठीक है। उनका अंतर उनके योग का 15% है, ठीक है। अब अंतर इनका चलो ठीक है, मान लिए ए माइनस बी का जो अंतर है उन्हीं के योग ए प्लस बी का 15% है, ठीक है। तो हम इसको 15% है तो इसलिए हमने क्या लिख दिया 15/100। यहाँ कह रहा है जो कह रहा है मैंने वही लिखा है, ठीक है। कह रहा है कि दो संख्याओं का अंतर उनके योग का, फिर उन्हीं संख्या के योग का 15% है, तो 15/100 लिख दिया हमने, ठीक है। यहाँ से हम अब क्या करेंगे 5 से काटेंगे इसको, 5 से 15, 5 20 में 100, ठीक है। आ गया 3/20, ठीक है। अब यहाँ पे 20 है, अब 20 इसके जो है यहाँ नीचे है और इस साइड फिर जो है बराबर में a माइनस बी है, तो ये 20 का क्या है यहाँ पे होगा गुणा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसका 20 का a माइनस बी में गुणा कर दो तो होगा 20a माइनस 20b बराबर, अब ये 3 का ऊपर a प्लस बी में गुणा होगा 3a प्लस 3b, ठीक है। अब जो है 20a माइनस 20b बराबर 3a प्लस 3b है, ठीक है। अब इसको 3a को क्या करेंगे इधर लाइए, 3a को इधर लाइए। जब 3a को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा ये माइनस में, क्योंकि इस बराबर के इस साइड आएगा तो ये माइनस हो जाएगा। तो यहाँ 20a में से 3a जाएगा तो क्या घट के बचेगा 17a, ठीक है।
और यहाँ पे -20b है, ठीक है, ये इधर आएगा, यहाँ से -20b अगर बराबर के उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस, तो ये प्लस -20b इधर आके हो जाएगा +20b, और 3b पहले से तो क्या हो जाएगा 23b, ठीक है। अब a और b का रेशियो पूछ रहा है, तो a के सामने क्या है 23, अब हम रेशियो निकालते हैं, a के सामने 23 तो a का रेशियो आ गया 23, और b के सामने क्या है 17, तो यहाँ गया 17, ठीक है, तो इसका रेशियो आ गया 23:17, ठीक है। अब क्या होगा देख लो, आप उसे 2 सेकंड में कर दो क्वेश्चन, ठीक है। शॉर्ट तरीका क्या है, क्या कह रहे हैं, दो संख्याओं का अंतर उनके योग का 15% है, ठीक है। ये 15% सिर्फ आपको यहाँ लिखने की जरूरत है, ठीक है। यहाँ पे हमने लिख लिया 15%, ठीक है। 15% मतलब 15/100, ठीक है। 15/100 लिख लिया, इसको काटो, 5 तिहाई 15, 5 बिसम में 100, ठीक है। अब जो है हमें जो है बड़ी संख्या और छोटी संख्या का रेशियो निकालना है, ठीक है। अब इससे बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या करना है, इसको शॉर्ट तरीका ये है कि 20 और 3 को जोड़ो, ठीक है। 20 और 3 को जोड़ दिया तो हमने आ गया 23, तो ये हो गया बड़ी संख्या। और छोटी संख्या फिर इसमें 20 में से 3 घटा दो तो आ जाएगा 17, ठीक है। तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या आ गई। इसमें रेशियो किसका पूछ रहा है, बड़ी संख्या से छोटी संख्या, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या का रेशियो आ गया 23:17, ठीक है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन अगर आपने जो है किया रहेगा पहले तो आप ऐसे कर लोगे ज़्यादा से ज़्यादा 2 सेकंड में, अदरवाइज आपको ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बेस्ट तरीका है, कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, लेकिन सवाल एग्जाम में ऐसे करो क्योंकि वहाँ पे टाइम बचाने की जरूरत है, ठीक है। क्वेश्चन को करते हैं। यदि m का 10% n के 20% के बराबर है तो m/n क्या होगा, ठीक है। क्वेश्चन को देखते हैं और करते हैं। m का 10%, m का 10% इसलिए इसको हम 10/100 लिख सकते हैं। n के 20% के बराबर है, ठीक है, तो ये किसके बराबर है, n के 20%, ठीक है। तो 20% इसको भी 20/100 लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया m का 10% n के 20% के बराबर है, ठीक है। क्वेश्चन इतना ही है और पूछ क्या रहा है, m और n का रेशियो, ठीक है। अब बराबर है एक दूसरे को तो हम नीचे से नीचे वाले को काट देंगे, यहाँ से 0 से 0, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बचता है, m × 1 और यहाँ पे n × 2, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, सिर्फ m और इसको 2n, ठीक है। यहाँ पे रेशियो पूछा है m और n का, ठीक है। तो m और n का रेशियो निकालने के लिए क्या करेंगे, m बराबर क्या है यहाँ पे 2n, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वैल्यू कितनी है 2, तो m बराबर क्या हो जाएगा 2, n बराबर इसके अपोजिट में क्या है m, मतलब इसमें 1 का मल्टीप्लिकेशन है तो सिर्फ यहाँ पे क्या होगा 1, ठीक है। तो रेशियो आ गया 2:1, ठीक है। ये रहा आंसर।